गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। पसीना आने से पहले एसी की हवा खा लिया जाए तो एसी ले लिया जाए। इसमें आपको वोल्टास कंपनी की मिल जाएगी, टाटा वोल्टास। दूसरा वर्लपूल, वर्लपूल से अच्छी एसी इस टाइम नहीं बनी है। मतलब कि क्या ही कूलिंग है, 3D कूल मॉडल एसी है जो रूम की जो गर्म हवा होती है तीनों साइड से लेकर और फास्ट कूलिंग देता है। उसके बाद अगर लग्जरी सेक्शन में जाए, टेम्पू स्टार है, डेकिन है, वो जनरल है। और जल्दी करिए, एसी की हवा खाइए, क्योंकि गर्मी में पसीना